हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास ये एक मैकेनिक का एम्पलीफायर आया है रिपेयर होने के लिए। मतलब एक मैकेनिक देके गया है, वो भी इस काम को ही करता है जैसे हम करते हैं काम, ऐसे ही करता है। लेकिन एक ऐसा होता है ना, आपने बिना पढ़े किसी चीज़ की नॉलेज ले लेते हैं ना, मतलब सर्किट की स्टडी है नहीं और उसमें किसी वजह से कहीं फंस जाते हैं ना, तो वहाँ दिक्कत आती है। ठीक है, जैसे उसने इसको रिपेयर भी कर लिया, हालांकि वीडियो वगैरह देख करके अच्छे से कर भी लिया, लेकिन वो ऑन करने से पहले एक कन्फ्यूजन में है। यहाँ पे इधर भी एक रेजिस्टेंस लगी हुई थी और एक रेजिस्टेंस इधर लगी हुई थी, दोनों ही बिल्कुल पूरी रूप से जन जली, मतलब पूरी वे ख़त्म हो चुकी। यहाँ पे भी कोई प्रिंटिंग नहीं लिखी रही है, ठीक है, बस चार दिख रहा है, उसके आगे कुछ दिख नहीं रहा है। इधर भी बस थोड़ा सा चार दिख रहा है, बाकी कुछ नहीं दिख रहा। और यहाँ पे थी रेजिस्टेंस ही, और ये दो इंगे भी जल गई, इंगे भी जल गई। तो उसके मन में कन्फ्यूजन ये आई कि भाई यहाँ पे कौन सी रेजिस्टेंस होगी, अगर मैंने ऑन किया क्या पता है फिर से डैमेज हो जाए एम्पलीफायर पूरा। तो उसने यहाँ पे अपना ये वाला सेक्शन जो है इन्वर्टर सेक्शन, इसको रिपेयर किया, ट्रांजिस्टर डाले जो ख़राब थे क्योंकि आउटपुट में डीसी जा चुकी थी। तो यहाँ पे कौन सी रेजिस्टेंस लगी होगी जो ये ख़राब होगी और कौन सी लगानी है, कैसे लगानी है, तो इस चीज़ के लिए हमें पहले समझना होता है। मैं आज चलिए आपको दोस्तों पहले समझा देता हूँ। अब मेरे पास ये बोर्ड है, ये ट्रांजिस्टर वाला बोर्ड है। अब हमें ये देखनी पड़ेगी जो रेजिस्टेंस यहाँ से जली है, जो यहाँ पे रेजिस्टेंस है, देखिए यहाँ से जो रेजिस्टेंस जली हुई है ये कहाँ से आई थी और कहाँ लगनी है, हमें ये देखना है। मतलब इसके पहला ट्रैक, पिन नंबर 1 और पिन नंबर 2 कहाँ कहाँ की है, कहाँ पे लगनी है, तो आपको ये चीज़ देखनी है। अब जैसे देखिए, आपको ये देखना है, ये रेजिस्टेंस है यहाँ से, यहाँ पे सोल्डिंग वगैरह भी हुई हुई है, देखिए। तो थोड़ा सा मैं पीछे की तरफ से करता हूँ बोर्ड को, ये देखिए। अब देखिए, आप नोट कीजिए, मैं थोड़ा सा फोकस करता हूँ, ये देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे 3 पॉइंट हैं, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट हमारा इधर की तरफ है। मतलब यहाँ से हमारे 3 पॉइंट आते हैं, देखिए, प्लस वोल्टेज, ग्राउंड वोल्टेज और माइनस वोल्टेज। ठीक है, यहाँ 3 पॉइंट आए सप्लाई के, हमारे यहाँ पे पावर सप्लाई है, यहाँ हमारा एम्पलीफायर चैनल है, एक चैनल इधर है, एक चैनल इधर है। और दोनों जो रेजिस्टेंस फूकी हैं बिल्कुल सेम फूकी हैं ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के बाद। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको नोट करना है, मैं थोड़ा पास से दिखाता हूँ, थोड़ा सा आपको अच्छे से दिख पाए, ये देखिए। अब यहाँ पे ध्यान देना, देखिए, अब यहाँ पे देखिए ये पॉइंट कौन सा है, ये वाला बीच वाला, ये ग्राउंड का पॉइंट है। यहाँ देखिए, यहाँ ग्राउंड का पॉइंट है और ये यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ भी स्पीकर के माइनस पे भी लगा हुआ है, ग्राउंड पॉइंट है। और ग्राउंड पॉइंट जो है ये सिर्फ यहाँ पे आया, अपना यहाँ पे पीएफ लगा, ये अपना सर्किट मान गया बाकी। लेकिन यहाँ से ये ग्राउंड जो है, बाकी इसका एरिया यहाँ पे गया हुआ है रेजिस्टेंस लग करके, यहाँ पे लग करके रेजिस्टेंस लगा। लेकिन यहाँ पे है क्या भाई, जहाँ पे रेजिस्टेंस लगी यहाँ पे है क्या कि जो रेजिस्टेंस फूक गई, ये फूकी कब है, जब ट्रांजिस्टर ख़राब हुए। अब यहाँ से यहाँ तक कुछ चीज़ लगी हुई है, यहाँ पे सिर्फ 2 सोल्डरिंग है, देख सकते हो। मैं इस सोल्डरिंग को थोड़ा सा साफ करके दिखाता हूँ, ये देखिए, यहाँ पे सिर्फ एक कंपोनेंट है, 2 नहीं है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये टोटल एक कंपोनेंट लगा हुआ है और ये कंपोनेंट यहाँ से यहाँ पे जुड़ा हुआ है। जुड़ कहाँ पे रहा है अभी देखिए आप, ये देखिए, नोट करना, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं वरना कोई नहीं बताता इन चीज़ों को। देखिए, ये पॉइंट यहाँ से यहाँ जुड़ा हुआ है, बाकी रेजिस्टेंस से सीधा यहाँ पे आया और ये यहाँ जुड़ गया। यहाँ पे क्या है, स्पीकर का प्लस है, सेम पोजीशन ऐसी ही इधर है। देखिए, यहाँ से रेजिस्टेंस का दूसरा सिरा है, यहाँ से सिर्फ क्या जुड़ा हुआ है, स्पीकर के पॉजिटिव से। यहाँ पे क्या लगा हुआ है अब ये देखना है। अब मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, मैं सर्किट को सीधा करता हूँ। देखिए, जस्ट रेजिस्टेंस के सामने एक पीएफ लगा है 104 का, ये देखिए 154 के लगा रखा है 104 वाला पीएफ की जगह ये। और ये हमारे प्लस की तरफ जुड़ा हुआ है, एक हमारे ग्राउंड से रेजिस्टेंस लग करके। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो आपकी नॉइस कैंसिलेशन के लिए जो पीएफ लगाया जाता है आउटपुट में, जैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए, मेरे पास एक सर्किट है यहाँ पे 3055 का, इसमें भी मैं इधर की तरफ से दिखाता हूँ, सॉरी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पीकर प्लस के से एक पीएफ लग करके यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगे होते हैं ग्राउंड से। तो ये रेजिस्टेंस जब जुलती है हमारे, जब यहाँ पे डीसी आ जाता है, क्योंकि जो नॉन पॉजिटिव कैपेसिटर रहता है अगर उस पर डीसी देते हैं तो उसके वो शॉर्टिंग बनाता है, तो ये फूक जाता है तुरंत ही, और ये नॉइस कैंसिलेशन के लिए लगाया जाता है। तो सेम प्रोसेस ऐसा ही इसमें है, जब इसमें डीसी आई तो यहाँ ये शॉर्टिंग बनाने लगता है। तो अब रेजिस्टेंस इसमें कौन सी लगती है, 1 से लेकर 220 ओम के बीच में कोई भी रेजिस्टेंस लगा दो,
तो यहाँ पे जो हम रेजिस्टेंस लगाएंगे 4K 7 की लगाएंगे, या आपके पास जोन सी भी अवेलेबल हो वो लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे यहाँ पे देखिए मेरे पास ये है 4.7 R की है, मैं इसको लगाता हूँ, यहाँ पे इसको लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने 4.7 ओम की 2 रेजिस्टेंस ले ली है, ठीक है, 1 वाट की रेजिस्टेंस है, तो मैं इसको यहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है। ये कस्टमर ने बेचारा, मेरे लिए तो कस्टमर ही है, उसने ऑन भी करके नहीं देखा। ये रेजिस्टेंस सेफ्टी के लिए लगाई जाती है आपकी, और दोस्तों नॉइज़ कैंसिलेशन बचा रहे, जिसे आप बहुत से इसमें जोबल नेटवर्क भी बना देते हैं, पर लेकिन जोबल नेटवर्क को उन्हें मतलब नहीं पता होता है जोबल नेटवर्क होता क्या है असल में, जोबल नेटवर्क बनता कैसे है, क्योंकि इतने छोटे कैपेसिटर से कभी भी जोबल नेटवर्क नहीं बनता है, उसमें इंडक्टर कोयल की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस लगा दी, और यहाँ पे अभी चालू करते हैं इसको सोल्डिंग करके। तो भाई डरना ना, आपको ये देखना है लगी हुई ही कहाँ पे है रेजिस्टेंस और क्या काम करती है। इस पर हमने वीडियो बना भी रखी है, अगर आप कहेंगे तो हम वीडियो बना देंगे कि अगर कहीं पे रेजिस्टेंस जल जाए तो उसकी वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। बना भी रखी है, इसके इलेक्ट्रॉनिक्स पे जाना, आप वहाँ पे सर्च करना जले हुए रेजिस्टेंस की वैल्यू कैसे निकालें, ठीक है ना। याद रखना, हमने आपको वीडियो बना रखी है पहले भी, लेकिन पब्लिक हमारी वीडियो ध्यान से नहीं देखती ना, तो फिर कमेंट करती है कि सर आपने ये वीडियो नहीं बनाई, सर आपने वो वीडियो नहीं बनाई। तो इसकी भी यहाँ पे सोल्डरिंग कर देते हैं अच्छे से। तो दोस्तों जो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लेना, बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, कोई पैसा चार्ज नहीं है, हम आपसे कोई पैसा नहीं मांगते, कोई चार्ज नहीं मांगते, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो जो ये एक्स्ट्रा लैग है इनको कट कर लेते हैं, ये देखिए हमने कट कर ली है यहाँ पे। और कोई भी काम करो डरो मत ना, ध्यान से करोगे तो डरो मत, ध्यान से नहीं करोगे तो डरना पड़ता है, ठीक है। इतना काम हो गया हमारा। अब हम दोस्तों क्या करते हैं, इसके अंदर 12 वोल्ट देते हैं और इसको अभी आपके सामने चेक करते हैं। मैं कैमरे को थोड़ा सा ऊपर करता हूँ जिससे कि आपको क्लियर तरीके से दिखाई दे। तो यहाँ पर हम एक स्पीकर लेंगे, हमने स्पीकर रख लिया यहाँ पे, इसको एक तरफ कर देते हैं बोर्ड को, हमने यहाँ पे स्पीकर रख लिया। अभी यहाँ पे स्पीकर के लिए दोस्तों 2 आउटपुट निकली हुई हैं इससे, एक आउटपुट ये है और एक आउटपुट ये है। चलिए मैं ग्रीन वाली पे ही लगा लेता हूँ पहले, फिर हम ग्रे वाली पे लगाएंगे। अब यहाँ पे हमें 12 वोल्ट देनी है जो कि मैं सप्लाई से दूंगा। 12 वोल्ट के लिए इसमें 2 तार दिए गए हैं, यहाँ देख सकते हैं। तो प्लस पे प्लस दे देते हैं और माइनस पे माइनस देते हैं। तो सेट ऑन हो चुका है। अभी मैं देखूंगा इसमें क्या जवाब आता है। मैं इसे कनेक्ट करता हूँ। तो मैंने सेट को कनेक्ट किया, मुझे अभी कोई वॉइस नहीं आई है। हाँ देखिए इसका ग्रीन तार हटा हुआ है, मैं इसको भी लगा लेता हूँ वापसी ऐसे करके, और अभी देखते हैं। देखिए दोस्तों आप इस काम को कर रहे हो तो ध्यान से करना चाहिए, क्योंकि ये काम होता है सारा इलेक्ट्रॉनिक, और अपने रिस्क पे करना चाहिए ये काम, ठीक है। किसी के ऊपर थोपा नहीं थोपना चाहिए बाद में। ये देखिए मैंने इसकी आवाज़ मंदी कर दी है आगे से। अब मैं ज़रा आपको पूरा फाइनल एक बार दिखा देता हूँ चेक करके। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया बज रहा है। दूसरा चैनल को चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए तो यहाँ पे दोस्तों दोनों चैनल अच्छे चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा एम्पलीफायर रेडी है। सिर्फ ये 2 रेजिस्टेंस जलने की वजह से कस्टमर सोचा कि यार पता नहीं क्या होगा, तो हमने रेजिस्टेंस डाल दी और आपको बता दिया कैसे कैसे डलनी है। वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।